रेनॉल्ट की क्विड गाड़ी है जिस पे एसी का ब्लोअर जैसे ऑन करते थे हम तो इस पे ब्लोअर का साउंड आता था। अब ये देख सकते हैं, ये ब्लोअर हमने इसका खोल के निकाला हुआ है। ये इसकी एसी की ब्लोअर है। ये पूरी की पूरी डस्ट भरी हुई थी जिसको हमने क्लीन किया, देख सकते हैं। अब ये हम क्लीन करके अब इसको हम असेंबल करेंगे। यहाँ देखिए, देख सकते हैं ये क्लच पैडल और ब्रेक पैडल के सामने से ही लगी हुई होती है। देखिए इस साइड से ये देख सकते हैं, ये ब्लोअर चैम्बर दिख रही है, इसी पे असेंबल होती है। ये रेनॉल्ट की क्विड गाड़ी है।